अरे महाराज बोलता है कि शूटिंग कर बोल रहा है। हाँ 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 तो बेटा कुणाल हाँ कुणाल घर में है। डेकोरेशन अच्छा कौन के डेकोरेशन है हम लोग कर रहे हैं रे। हाँ तो मुझे पता है हाँ
महाराज बोलता है शूटिंग कर गेला कौन महाराज किधर गया हो किधर गए हो पहलवान यहीं से रोक दो रिवर्स तो नहीं होगा नहीं होता दफा